नमस्कार दोस्तों, ये शार्प टीवी का प्रॉब्लम है दोस्तों। और आप देख पा रहे हो यहाँ पे वीडियो चल रहा है लेकिन आवाज़ नहीं है दोस्तों। और इसमें MP इन लिखा हुआ है दोस्तों। छोटा सा वीडियो है दोस्तों। ये शार्प टीवी में दोस्तों इस टाइप का प्रॉब्लम आता है तो आवाज़ नहीं आता है दोस्तों, लेकिन ये बहुत छोटा सा प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम आप आराम से कर सकते हैं दोस्तों। ये रिमोट से ही हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसमें क्या है कि इसमें बूट पासवर्ड जो कि पावर ऑन पासवर्ड भी रहता है और ये जो MP इन मोड है ये भी रहता है। तो इसमें ये मोड जो सेलेक्ट हो गया है दोस्तों, MP इन मोड, तो इसका मतलब टीवी का आवाज़ नहीं आएगा दोस्तों। तो मैं इसको आपको रिमोट को देखिए, इसका रिमोट है दोस्तों। मैं इस रिमोट से आपको इसको बदल के देखता हूँ दोस्तों, होता क्या है। देखिए दोस्तों, इस पे MP इन मोड ऑन है, जो कि मैं इसको ऑफ कर लूँगा, मतलब ऑफ करूँगा दोस्तों, तो वॉल्यूम जो आवाज़ है आ जाएगा। देखिए दोस्तों, आवाज़ आ गया। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम ये था, हमारा जो मेनू का सिस्टम है इसमें थोड़ा गड़बड़ हो जाने से दोस्तों इसमें ये प्रॉब्लम आ जाता है। तो दोस्तों ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, तो ये आपके लिए शेयर किया हो दोस्तों। तो दोस्तों मेरा वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों मेरे वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।